और जी यार, वहाँ पैसा निकाल दो। तुम्हारा खाता तो फ्रीज होएगा भैया। खाता फ्रीज होएगा तो फ्रीज ही दे दियो। अरे फ्रीज नहीं, खाता तुम्हारा लाख होएगा, ऊपर वाले बंद कर दही। तो नीचे से निकाल दो। अरे भैया, ऊपर वाले अधिकारी बड़े अधिकारी, तो छोटे अधिकारी से बोलवा करवा दो। ये भैया लियो तुम अपन आधार कार्ड, तुम्हारा काम न हो तो पाएगा। इका क्या कर रहे हो? इका बंद करो सब। अरे